देखो, मेरा नाम त्रिम्बक कोलिया है, बाप का नाम शामराव है। मैं जाके 1.5 महीना हो गया इजराइल। इसके बारे में ना बहुत जोर में चालू हो गया, जे रह गया। शाम को भी होता है, दोपहर को भी होता है, कौन सा भी टाइम में आवाज़ देता है, धड़ाधड़ धड़ाधड़। हम घबर के वापस आया है। सरकार पूरा व्यवस्था सब किया हो किया। मोदी साहब का बहुत मेहरबानी हो गया। धन्यवाद। इंडिया का जितना भी बाकी परिवार वहाँ है ना। लड़का है एक मेरा, इसको बच्चा हो गया, देखने का वास्ते गया था। तो समझ में आया? वापस आ रहे और वहाँ वो उधर ही रहेगा, वो नहीं आएगा। वो हम आया वापस। आने समय आपका फ्लाइट है, पहला फ्लाइट है इसराइल में। हाँ, वो सब खुशी है वापस वो आने जाते टाइम भी ऐसा ही हो गया। 1.5 महीना हो गया जाके। कितने लोग तो पता है, मतलब फ्लाइट के अंदर बहुत बड़ा है ना प्लेट, कम से कम बहुत बड़ा है, बहुत लोग आया। ये बड़ा वाला फ्लाइट। 150 लोग होता है इंडिया का, इजराइल से, वो सब आया। वो सिचुएशन कैसे है वहाँ आने समय? सिचुएशन कैसे है? नॉर्मल है, सहज? नहीं चालू ही था। चालू है। आते टाइम में 2 टाइम गाड़ी खड़ा करके झाड़ का नीचे दब गया, सब लोग छुपाया ऐसा। फिर कहना कम से कम आधा घंटा हो गया, फिर थोड़ा कम हो गया, जब भी वो गाड़ी में बैठ के फिर वापस। ऐसा बाम जाता था ना, हम देखा 6 वो बाम गया ऐसा हमारे ऊपर से। हाँ, गया। देखा? हाँ देखा, 6 गया 6। हम लोग ऐसा चुप गया था ना, चुप गया था ना। हाँ, चुप गया था, हम देखा। बहुत धन्यवाद मोदी साहब को। यहाँ से कैसे जाएगा गाँव? मोदी साहब अभी फ्लैट लेगा ना, कोई आएगा? है कोई है साथ में, आएगा। मोदी साहब का सब भैया मेहरबानी है। आपका नाम? मेरा नाम त्रिम्बक शामराव कोले, पिताजी का नाम है। नहीं, आपका नाम? मेरा त्रिम्बक कोले। त्रिम्बक कोले। कोले।